मम्मी 100 रुपए दे दो। मेरे पास कहाँ है बेटा 100 रुपए। अच्छा तो 50 दे दो। अरे वो 50 भी नहीं है, कल वो सब्जी वाला आया था ना, उसको दे दिए मैंने। ठीक है लेकिन एक सेकंड। मम्मी मैं चाय बना रही हूँ, आप पियोगे क्या? हाँ बना दे एक कप। रुको जरा सबर करो। अरे अरे तू क्यों चाय बनाती है, मैं बना देती तेरे को अभी। अरे मम्मी मैं बना देती हूँ ना। अरे नहीं नहीं मैं बना देती हूँ मैं तेरे को बना अभी। देती हूँ अरे मम्मी। तू मत तकलीफ कर, मैं बना देती हूँ तेरे को। मैं बना रही हूँ ना। क्या करूं मैं?